उत्पाद परिचय। खांसी DX15 सिरप को डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जाता है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिति और दवा के प्रति आपकी प्रतिक्रिया पर निर्भर करेगी। आपको अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई अवधि तक यह दवा लेते रहना चाहिए। अगर आप इलाज बहुत जल्दी बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। अपने डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या उन पर असर डाल सकती हैं। सबसे आम दुष्प्रभाव बेहोशी, तंद्रा और चक्कर आना है। इनमें से ज्यादातर अस्थायी होते हैं और आमतौर पर समय के साथ ठीक हो जाते हैं। अगर आप इनमें से किसी भी दुष्प्रभाव को लेकर चिंतित हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आपको चक्कर आते हैं और नींद आती है तो तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कोई भी काम न करें जिसमें मानसिक एकाग्रता की जरूरत हो, जब तक आपको पता न चल जाए कि यह दवा आप पर कैसे असर करती है। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें, क्योंकि इससे चक्कर आना और भी बदतर हो सकता है। इस दवा को लेते समय पर्याप्त मात्रा में तरल पदार्थ लेना फायदेमंद होता है। अगर आपको लिवर की कोई बीमारी है तो इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं ताकि आपके डॉक्टर आपके लिए एक उपयुक्त खुराक लिख सकें। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। संरचना: डेक्साट्रोमेथॉर्फन हाइड्रोब्रोमाइड 15 मिग्रा 5 मिली, क्लोरफेनिरामाइन मैलिएट 2 मिग्रा 5 मिली, फेनिलफेनिरामाइन हाइड्रोक्लोराइड 5 मिग्रा 5 मिली। खांसी DX15 सिरप के उपयोग: सूखी खांसी, सर्दी, गले में खराश का इलाज। खांसी DX15 सिरप के लाभ: सूखी खांसी, जिसे नॉन प्रोडक्टिव खांसी भी कहा जाता है, एक ऐसी खांसी है जिसमें कफ या बलगम नहीं बनता है। यह परेशान करने वाली होती है, आमतौर पर गले में खराश के साथ होती है और सर्दी, फ्लू, एलर्जी या गले में जलन के कारण हो सकती है। खांसी DX15 सिरप सूखी, कर्कश खांसी को कम करता है। यह एलर्जी के लक्षणों जैसे आंखों से पानी आना, छींक आना, नाक बहना या गले में जलन से भी राहत देगा और आपको अपने दैनिक कार्यों को आसानी से करने में मदद करेगा। यह दवा सुरक्षित और प्रभावी है। खांसी DX15 सिरप आमतौर पर कुछ ही मिनटों में असर करना शुरू कर देता है और इसका असर कई घंटों तक रह सकता है। इसे डॉक्टर के निर्देशानुसार लें। जब तक डॉक्टर आपको सलाह न दें, इसका इस्तेमाल बंद न करें। खांसी DX15 सिरप के दुष्प्रभाव: ज्यादातर दुष्प्रभावों में किसी चिकित्सकीय ध्यान की आवश्यकता नहीं होती है और जैसे जैसे आपका शरीर दवा के प्रति अभ्यस्त होता जाता है, ये अपने आप ठीक हो जाते हैं। अगर ये दुष्प्रभाव बने रहते हैं या आप इन्हें लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। खांसी DX15 सिरप के सामान्य दुष्प्रभाव: नींद आना,